हेलो बच्चों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे बर्ड्स नेम। इसलिए पहले ये जान लेते हैं कि बर्ड्स होता क्या है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। बर्ड को हिंदी में बोलते हैं पक्षी। पंख वाले या उड़ने वाले किसी भी जंतु को पक्षी कहा जाता है, जैसे कि पैरट। पैरट को हिंदी में बोलते हैं तोता। यह हरे रंग का 10 से 12 इंच लंबा पक्षी है, जिसके गले पर लाल कंठा होता है। कुकी नामक तोता विश्व का सबसे अधिक उम्र तक जीवित रहने वाला तोता है। तोते के लिए चॉकलेट नुकसानदायक होता है, यह उनके लिए जहरीला होता है। तोता एक समय में 2 से 8 अंडे देते हैं। पहले 2 सप्ताह तक इनके बच्चे अंधे होते हैं। तीसरे सप्ताह में उनके पंख विकसित होने शुरू हो जाते हैं। ये है बच्चों डक। डक को हिंदी में बोलते हैं बत्तख। बत्तख पानी में रहने वाला एक सुंदर पक्षी होता है। एक सामान्य बत्तख की उम्र 2 से 12 वर्ष तक की होती है। नर बत्तख को अंग्रेजी में ड्रैक और मादा बत्तख को डक कहते हैं। इनके पैरों के पंजे जालीदार होते हैं। ये है बच्चों आउल। आउल को हिंदी में बोलते हैं उल्लू। उल्लू एक पक्षी है। उल्लू रात में जागता है और शिकार करता है। उल्लू दिन में आराम करता है। इसकी आंखें गोल और बड़ी होती है। ये अपनी गर्दन को लगभग चारों ओर 270 डिग्री तक घुमा सकता है। उल्लू की आंखें इंसानों की तरह आगे की ओर होती है। दुनिया में उल्लुओं की लगभग 250 प्रजातियां हैं। ये है बच्चों किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में बोलते हैं राम चिरैया। लंबी चोंच वाला छोटा नीला चमकीला पक्षी जो नदियों से मछलियां पकड़ता है को किंगफिशर कहा जाता है। ये है बच्चों पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में बोलते हैं मोर। मोर नीले रंग में पाया जाता है, परंतु ये सफ़ेद, हरे व जामुनी रंग का भी होता है। मोरनी घोंसला नहीं बनाती, ये जमीन पर ही सुरक्षित स्थान पर अंडे देती है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर के सिर पर जन्म से ही कलकी होती है। मोर लगभग 20 से 25 साल तक जीवित रह सकता है। ये मांसाहारी होते हैं। ये है बच्चों स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में बोलते हैं गोरैया। गोरैया सफ़ेद और हल्के भूरे रंग में पाई जाती है। ये पहाड़ी इलाकों में बहुत कम देखने को मिलती है। ये मुख्य रूप से घरों के आसपास ही पाई जाती है। ये कई तरह के अनाज, फल फूल, बीज आदि खाती है। ये है बच्चों पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में बोलते हैं पेंगुइन। पेंगुइन एक ऐसा पक्षी है जो कभी उड़ नहीं सकता। वह उड़ने की बजाय धरती पर चलता है और गहरे पानी में तैर सकता है। पेंगुइन एक कुशल तैराक है। ये पानी में लगभग 900 फीट की गहराई तक आसानी से तैर सकते हैं। पेंगुइन पानी में लंबे समय तक अपनी सांस को रोक सकते हैं। ये पानी में लगभग 20 मिनट तक अपनी सांस को रोक सकते हैं। ये है बच्चों क्रो। क्रो को हिंदी में बोलते हैं कौवा। कौवे बड़े और घनिष्ठ परिवारों में रहते हैं।
वे स्वभाव से बहुत सामाजिक होते हैं, जो एक साथ शिकार करते हैं, चारा इकट्ठा करते हैं और अपने क्षेत्रों की रक्षा करते हैं। वह अपने छोटे बच्चों की भी देखभाल करते हैं। ईगल, ईगल को हिंदी में बोलते हैं चील। बाज को शांति का प्रतीक माना गया है। बाज की दृष्टि मनुष्य की तुलना में 8 गुना अधिक शक्तिशाली होती है। प्रत्येक वसंत ऋतु में मादा चील 1 से 3 अंडे देती है। बाज को पृथ्वी पर सबसे बड़े पक्षियों में से एक माना जाता है। ये है बच्चों स्वान। स्वान को हिंदी में बोलते हैं हंस। हंस बत्तख और कलहंस से बड़े आकार के होते हैं और इनकी गर्दन भी लंबी होती है। नर और मादा हंस आमतौर पर जीवन भर के लिए जोड़ा बनाते हैं।